हेलो व्हाट्स अप एवरीबॉडी, दिस इज भरत विश्वकर्मा बैक अगेन विद न्यू वीडियो। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और साथ साथ घंटे को दबा दें। सो जैसे कि आप लोग ने मेरा थंबनेल देख लिया, आज हम करेंगे स्नीजिंग प्रैंक विथ ना रूममेट, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। इसके पहले मैंने वीडियो डाला था हॉट प्रैंक चैलेंज, अगर आपने नहीं देखा था तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जाकर उसको देख लीजिएगा। तो आज करेंगे स्नीजिंग प्रैंक। सीन क्या है, मैं छींकने की एक्टिंग करूँगा अपने पार्टनर के साथ, 3-4 बार छींकने का, उसके मुंह पे छींक दूंगा, मतलब उसके फेस पे छींक दूंगा। उसका रिएक्शन क्या था हम वो नोटिस करेंगे। और जो पहले वीडियो आप देख लिए रहोगे तो उसने मेरी बहुत कुटाई की थी, तो ये देखते ये वीडियो में वो क्या करता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस वो है अभी वॉशरूम में, अभी आता ही होगा, तब तक अपना कैमरा सेटअप कर लेते हैं। चलिए। सो गाइस मेरा भाई आ रहा है, हाँ क्या मैं बैठा हूँ, क्या करूँगा लॉकडाउन में, काम धंधा है ही नहीं। काम क्या धंधा करते हो है। नहीं? हाँ? बस दिन में बैठे रहते हो, क्या करूँ मैं, कुछ तो कुछ करते रहो। कुछ काम धंधा है नहीं लॉकडाउन में, क्या कर सकते हैं लॉकडाउन लखनऊ में। में 90 केस हो गया। कितना केस? 90। 90 केस लखनऊ में हो गया, 90 केस। क्या होगा देखो लॉकडाउन क्या होता है कि नहीं होता है। भाई ना तो तुमको क्या बोलो? ये 90 केस चल रहा है ना, कर्नाटक ये 90 केस चल रहा है ना। अबे पागल हो क्या यार, दिमाग नहीं है क्या? उधर जाओ करो अपना, तुमको पता है कोरोना वायरस चल रहा है, फिर भी सॉरी जाओ उधर करो, क्या बोलो, हटो। सॉरी सॉरी फालतू है काम करते हो, ऊपर छिपते हो। भाई छीनने आ जाता क्या कर। अरे क्या कितना दिक्कत केस है, था? धोना पड़ेगा। 90 कैसे हो क्या? अबे भागो। सॉरी भाई, तुम्हारा दिमाग खराब है क्या यार, तुमको क्या बताएं? नहीं सब देखो तो गलती से हो गया ना भाई, क्या गलती गलती से यार, मत छिका करो, तुमको पता है कोरोना वायरस चल रहा है, फिर तुम छीक रहे हो। गलती से हो गया मेरे भाई। यार तुमको एक गलती किया जाता है यार, क्या है? क्या वो यार, छीकने वाली कोई गलती करती है यार? हाँ उधर जा मैं देखा था वहाँ, गलती से हो गया। कोरोना वायरस चल रहा है, क्या है यार तुमको बताएं? दिमाग खराब करते हो एकदम, दिमाग मत खराब करो। लखनऊ समेत 15 जिलों कोरोना हॉटस्पॉट सील हो गया। लॉकडाउन बोलेगा कि नहीं बोलेगा? हमको क्या पता क्या होगा, तुमको क्या पता? 14 अप्रैल को घर पे। वो बोल रहे हैं अबे सॉरी भाई, तुम्हारा दिमाग खराब है क्या यार, पागल हो गया? तुमको बताया थे, तुमको बताया गलती हो गया भाई, गलती हो गया तुमको बताया थे, तुमको समझ नहीं आता है क्या? बताओ भाई, गलती से सीख गया। क्या है यार गलती? उसमें मारना क्या होता है, तो मार क्यों? दे मतलब का। भागो कैसे? फालतू में हम क्यों भागो, तुम भागो। बताए गलती कर दो, भाई मारते हो तुम यार, गलती कर दो उसके बाद तुम बोलते हो। आप दिमाग मत खराब करो, बता दे मार देंगे अब। एक भाई, बार हो गया, कोई इंसान क्या हो गया? कोई इंसान ठीक है तो जाके बाहर छिको, तुमको पता चल, पता है कोरोना वायरस चल रहा है, फिर भी तुम कोरोना वायरस छिक रहे, तुम उधर छिको, हमारे पास आकर तुम छिक रहे हो अपना फालतू वाला काम करते हो। ठीक है, सॉरी ब्रो। क्या ब्रो, घंटा ब्रो? अबे यार सॉरी, हो गया, गलती से हो गया। क्यों क्यों यार परेशान करते हो यार, अब तुमको मार देंगे, बता तो दो, परेशान कर रहा है तो मजा आ रहा है। तुमको बता मार देंगे। मस्ती कर रहे भाई। अरे क्या घंटा मस्ती करते हो, ऐसा कोई मस्ती होता है यार? हाँ क्या होता है? लॉकडाउन बढ़ने का फैसला पीएम पर दिमाग की गति को सामुदायिक रंग देना क्या नहीं, कब से क्या, कब से देख रहा है, कब से देख रहा है ना? आप बंदी को पक्का मारेंगे, बड़ी मार बता दे रहे हैं। तो दिमाग खराब है क्या यार? एक बार बोल दे, दो बार बोल दे, ये क्या है? कोई आँख में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। नहीं प्रॉब्लम हो गया, जाके उधर देखो अपना, क्या ऊपर आके छिप हो गए सही बात है, नहीं दिखना चाहिए। तुम, तब फिर दिखाओ एक बार देख, घंटा देखा तुमको, नहीं देखना है, चलो भागो। अरे इतना गुस्सा, क्या इतना गुस्सा। नहीं, क्या गुस्सा? दिखाओ तो क्या कर रहे हो, दिखाओ कुछ बोले दिखाओ। सॉरी, जा रहा हूँ। अरे भाई जा रहा हूँ। अरे भाई ओ
वीडियो बना रहा है क्या वीडियो बना रहा है क्या तुम जाओ तो वीडियो बनाओगे वीडियो बना रहा था बनाओगे? मार दो मार दो ना तुम बाहर चाय नाश्ता करो पानी नहीं पियो और क्या बताएं नहीं जाओ उठाए करते यार तुम तो पागल इंसान हो सो गाइस आप लोगों ने देख लिया रहेगा कि क्या रिएक्शन आता है आप भी ट्राई करो किसी के ऊपर स्नीजिंग करने का ट्राई करो देखो उसका रिएक्शन क्या आता है वो क्या करता है आपके साथ वो तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना सब्सक्राइब जरूर करना मेरे चैनल को बस वीडियो बनाओ हाँ बस वीडियो बनाओ तुम जाओ ना काम करो अपना पटक देंगे हम तुमको भटक देंगे ऐसा क्यों वीडियो बनाया जाता है यार हाँ जाओ पागल आदमी सो गाइस वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना सब्सक्राइब टू माय चैनल टिल देन टेक केयर बाय बाय